सो है गाइस, वेलकम बैक टू द न्यू ब्लॉग। आई होप सब मस्त होंगे गाइस। तुम्हारे कुछ पूछा मैंने कुछ। बिल्कुल मस्त हूं। बहुत दिनों के बाद गाइस ब्लॉग आ रहा है, उसके लिए सॉरी। साले तू एंड हम लोग ट्राई करेंगे जल्दी ब्लॉग आए। तो चलिए, अभी मैं फिलहाल तैयार हो चुका हूं, जैसे कि आप देख सकते हैं। नहीं अभी हम लोग को निकलना गाइस बाइक सर्विसिंग के लिए। बहुत दिनों के बाद गाइस बाइक सर्विसिंग होने वाला है। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं अच्छा कहाँ जाने वाले हैं, कैसे क्या होगा। तो चलिए गाइस ब्लॉग में बने रहे हैं। गाइस ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं। तो चलिए चलते हैं नीचे और बाइक लेते हैं और निकलते हैं बाइक सर्विसिंग के लिए। ओके तो चलिए। तो गाइस ये रहा बाइक। चलिए अभी लेते हैं चाबी और चलते हैं। सो गाइस ये रहा बाइक का चाबी, ये हेलमेट और ये गाड़ी का कागज़ है। तो चलिए चलते हैं। सो गाइस ये रहा हेलमेट, हम लगा चुके हैं और मेरे साथ कोई नहीं जाने वाला है गाइस, हम अकेले जाने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं। सो गाइस इसको यहाँ रख चुके हैं और अभी हम लोग निकालने वाले हैं बाइक। आरी अब तो आ रही बारात, अब ये आए नाचे गाए देखो राग है मल्हार। ओ नित लाके रंग सवारी है जहाँ या ना, अरे बोलो ना। सूरज की किरणें आने दे मेरे मीत, अब चल जाने दे जो भी बीत। ओ जगह ताने दे उनकी सुने ना। देखो सावन आए रे मन हंसाए मितवा और सो गाइस फिलहाल अभी हम लोग पहुँच चुके हैं सर्विसिंग सेंटर, जैसे कि देख सकते हैं आप। और गाइस देखिए हो रहा मेरा गाड़ी। तो गाइस अभी फिलहाल गाड़ी जाएगा वॉशिंग के लिए, उसके बाद से सर्विसिंग होगा। और देखिए गाइस कितना बाइक है, तो थोड़ा लेट लगेगा आज। मैं नहीं मानता। ओ मेरे रांझे बता दे मेरी गड़बड़ी, कर ले मुखबरी ना कर जोरा जोरी। ऐसी प्रीत मेरी है निगोड़ी चुलबुली, करे जो झकझोरी क्यों ना। सूरज की किरणें आने दे मेरे मीत, अब चल जाने दे जो भी बीत। ओ जगह ताने दे उनकी सुने ना। देखो सावन आए रे मन हंसाए मितवा और सारी उम्र ना गवा दे मितवा। क्यों सोचे बादल भरे हैं जबकि वो तो रुके हैं, क्योंकि बारिश तो आनी है ना। सो गाइस हम लोग आ चुके हैं घर। ये रहा देखिए बाइक सर्विसिंग हो गया है। फिलहाल इसको ये गाइस फाइनली हम लोग आ चुके हैं घर। जैसे कि आपको नीचे दिखाएं कि बाइक सर्विसिंग कैसा हो गया था। और बाहर में गाइस इतना गर्मी है कि हालत ख़राब हो गया है मेरा, और वीडियो थोड़ा कम शूट कर पाए हैं। छोटा सा ही वीडियो बनाया गाइस। आई होप ये सबको अच्छा लगे। एंड गाइस जल्दी न्यू ब्लॉग आने का कोशिश करेंगे कि जल्दी न्यू ब्लॉग डाल सकें। एंड आई होप ये थोड़ा सा आपको अच्छा लगे वीडियो। एंड गाइस जल्दी न्यू ब्लॉग मिलता है, तब तक अपना ध्यान रखें। बाय बाय, जय हिंद।